बॉक्सर अपनी ड्रेस की, ये लंबू अपनी ड्रेस की और ये बंटा अपनी ड्रेस की फोटो लेकर खड़ा होता है, जहां वही दूसरी साइड उनकी गर्लफ्रेंड भी खड़ी होती है। अब सबसे पहले बॉक्सर अपनी ड्रेस की फोटो को लेकर एक कमरे में जाता है और कुछ देर बाद बाहर आता है, जिसे देखकर तो सारे लोग हंसने लगते हैं। अब ये लंबू और ये बंटा बचा होता है, जहाँ अब ये लंबू भी अपने कपड़ों की फोटो लेकर उसी कमरे में जाता है और ये लंबू भी कुछ देर बाद जब बाहर निकलता है, जिसे देख फिर से सभी लोग हंसते हैं। अब ये बंटा की बारी आती है, जो भी अपने कपड़ों की फोटो लेकर उसी कमरे में जाता है, लेकिन जब बंटा बाहर आता है, जिसे देखकर तो सभी के होश उड़ जाते हैं। जिसे जानने से पहले अगर आपको भी अपनी माँ के हाथों से बना खाना अच्छा लगता है तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और इसका नाम कमेंट में लिख दीजिए। जब बंटा बाहर आता है तो सभी